అదే అది ఇక్కడే ఇక్కడ వచ్చినందుకు ఆగింది అది ముందు పోయి అదే ఆగింది అది ముందు పోయి प्रेस है प्रेस है हाँ ये जो भी जाता है ना पहले चेक होता है कि क्या करने जा रहे हैं पोस्ट समझ में आया क्यों आया वहाँ से क्यों आए ट्रेन पे सारी की सारी चीजें पोस्ट होंगी आप ये ध्यान रखिएगा ये गड़बड़ बातें मुझसे मत बताइए समझ में आया ये आपको क्या रिकॉर्ड करना है